Almighty God, the gracious, the merciful, respected students, I welcome you in our online academy, the ESL Academy, and today's topic is The Fister Tower by Anthony Trollope. First of all, prior to talk about the Register Tower, we need to discuss about the bishop. What is bishop? Bishop kya hota hai? Cathedral kya hota hai? ठीक है, इन जो बेसिक टर्म है क्रिश्चियनिटी की, उसको समझना पड़ेगा. अगर आपके पास बाल पॉइंट है और इफ़ यू गॉट अ पेंसिल एंड पेपर, जस्ट राइट इट डाउन सर्टन टर्म्स रिलेटेड टू दिस नावल. राइटर का नाम है एंथनी ट्रॉलप, ANTHONY, एंथनी TROLLOPE, ट्रॉलप, TROLLOPE, ट्रॉलप, एंथनी ट्रॉलप. एज इनकी है 1815 में ये पैदा हुए हैं और 1882 में इनकी डेथ हुई है. एंथनी ट्रॉलप 24 अप्रैल 1815 में ये पैदा हुए हैं एंड 6 दिसंबर 1882 में इनकी डेथ हुई है. विक्टोरियन नॉवलिस्ट है, लिख लें. He was the novelist of Victorian era. Victorian age है इनकी. और इन्होंने 6 books लिखी हैं series में. Please write it down. Anthony Trollope wrote 6 books in series. तो जो book अब हम पढ़ने जा रहे हैं, ये उसी series की एक second book है. Second series में से ये book है. Second book हम पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है Register Tower. लंदन इंग्लैंड में पैदा हुए हैं और 24 अप्रैल 1815 लंदन इंग्लैंड में पैदा हुए हैं. डाइड, जो इनकी डेथ है, 6 दिसंबर 1882 है और विक्टोरियन राइटर हैं. और ये जो अभी मैंने बुक बताई, ये उसमें 6 सीरीज़ में लिखी है. और जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो क्या है, वो इनकी बुक है सेकंड बुक, जिसका नाम है ब्रिचेस्टर टावर. इसके स्पेलिंग सुन लें, BERCHESTER, Birchester, Birchester Tower. So we are going to discuss about Birchester Tower. This writer inculcated and displayed the life of the bishops and the cathedrals and the churchmen, the people they related to church, and he inculcated and he also revealed the Victorian you could say panoramic view about their living and marriage and the way of dealing with the people. हमने इससे पहले भी 18th century विक्टोरियन एज के कुछ राइटर को स्टडी किया है, तो उनके जो मिडिल क्लास की तरफ और जो उनके मैरिजेस का कंसेप्ट है वो भी हमने पढ़ा है, जो विक्टोरियन राइटर हमने पहले पढ़े हैं. तो हमें टू सम एक्सटेंट अंदाज़ा है कि उस वक्त के लोग किस चीज़ को ज़्यादा वैल्यू देते थे. डेफिनेटली मनी को, पैसे को, क्लास को, जो क्लासेस उनमें जो अपर क्लास लोअर क्लास का कंसेप्ट है. तो ये भी बिल्कुल विक्टोरियन नॉवलिस्ट की तरह ही लिखता है, लेकिन इसने किसको पोर्ट्रे किया है, इसने चर्च की लाइफ को पोर्ट्रे किया है. तो आज हम एंथनी ट्रॉलप के इस नावल में देखेंगे कि व्हाट आर द चर्च एंड how do they behave with the people whenever they are talking about their religion and their sects, and how do they react with different churches. ab kisi bhi christian se puche na ki aap kis what church do you belong, to wo aapko bata dega foran ke main anglican hu ya catholic hu. to inke do jo main church hain, likh le naam, ek hai catholic aur dusra anglican. So now, today we are going to discuss about Anglican Church and as well as Catholic Church. So in Catholic Church, they are the follower of the, they are staunch followers of the traditions, and they follow rituals, traditions, song and ceremonies like that. They are interested in such kind of things. क्या करते हैं वो अपने में तो से एक खास उनके ritual हैं, खास उनका style है, और वो staunch follower हैं किसके, Bible के, क्राइस्ट के, चर्च के, बिशप के. उनके जो मेन जो उनके होते हैं चर्च, उनको फॉलो करते हैं, उन रिचुअल्स को, उन रूल्स को उन फॉलो, और वो बड़े सख्त फॉलोअर होते हैं, स्टॉन्च बिलीवर होते हैं. कौन? कैथोलिक्स. जो एंग्लिकन है उनके बारे में लिख लें
یعنی کیتھولک کا میں نے بتایا کہ وہ ٹریڈیشن کو اور ریچول کو اور جو ان کے رسوم ہیں، کسٹمز ہیں، رواج ہیں، جو کرسچینٹی سے ریلیٹڈ جو خاص رسومات ہیں ان کو فالو کرتے ہیں. لیکن جو اینگلیکن ہیں وہ تھوڑے سے ریفارمڈ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نو، وہ نارمل ہونا چاہیے، جسٹ آپ بائبل کو مانیں، بائبل میں جو کچھ لکھا ہوا اس کو مانیں. یہ جو جتنے ریچول ہیں، یہ رسومات ہیں، یہ جو فالو کرنا ہے، جو ٹریڈیشن ہے، اس کو چھوڑیں، جسٹ انجوائے کریں اور بس سرٹن رولز کو مانیں. یعنی وہ تھوڑے سے نارمل ہیں اپنے بلیو میں، وہ تھوڑے سے ریفارمڈ، انہوں نے اپنے آپ کو ریفارمڈ کیا ہوا ہے. دے آر ناٹ یو کوڈ سے لائک دا کیتھولکس، وہ کیتھولکس کی طرح نہیں ہیں. تو ابھی جو ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں، اب ہم جن دونوں جو یہ جو دونوں اسکول آف تھاٹس ہیں، ان دونوں اسکول آف تھاٹس کو جو مذہب کے اندر ٹو اسکولس آف تھاٹس ہیں، ہم ان دونوں کو ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. ان کی ایک تو وہ ان کو کمپیئر کرے گا، ان کا کمپیریزن بتائے گا، ان کی تھاٹس بتائے گا، ان کے بیہیویئر بتائے گا، ساتھ ساتھ وہ دکھائے گا ہمیں کہ چرچ کے اندر بھی کیسے پولیٹکس چلتی ہے. اینڈ دا پولیٹکس، دا کننگنیس، دا یو کوڈ سے ہیبٹس، اور ان کے جو رہنے کا طریقہ ہے، ان کے مینرز ہیں، چرچ کے لوگ کرتے کیا ہیں. یہ 19 جو سینچری ہے، مڈ 19 سینچری اور وکٹورین ایرا کے جو لوگ ہیں، ان کی تھاٹس کو بتائے گا. اس کو یہ بھی یعنی اپنی بک کو اس نے نام دیا ہوا ہے اس کا، کرونیکلس آف دا بارسٹ شائر، لکھ لیں CHRO کرونیکلس کرونیکلس آف بارسٹ شائر، BARSETSHIRE بارسٹ شائر. اب جہاں جو ہم دیکھیں گے چیزیں، وہ موسٹلی ہمیں کیتھیڈرل کے بارے میں بتائے گا، بشاپ کے بارے میں بتائے گا. بشاپ کا لکھ لیں کہ بشاپ از اے پرسن، بشاپ کیا ہوتا ہے؟ بشاپ از اے پرسن ہو سپروائز دا چرچ، لوکل چرچ، جو لوکل کئی چرچ کو، یعنی آپ بشاپ یہ ہوتا ہے کہ وہ کافی چرچ کو سپروائز کرتا ہے. جسٹ آپ کہہ لیں کہ ہائی کمانڈ لگا لیں، اور اس کے نیچے بہت سارے چرچ ہوتے ہیں، جو اس نے کمانڈ دینی ہے وہ ڈفرنٹ چرچ کے. اور یہ کیا ہوتا تھا؟ گورنمنٹ کے انڈر بھی ہوتا تھا، یعنی جو گورنمنٹ پاور میں ہوتی تھی وہ اپنا بشاپ لگا دیتی تھی. جیسے ہماری جو مینجمنٹ کی سیٹ نہیں ہوتی، جو میئر کی سیٹ ہے، یا ہماری اس کی ناظم کی سیٹ ہے، یا ایم این اے وغیرہ کی جو اس طرح کی سیٹس ہیں، تو وہ کوائٹ پولیٹیکل سیٹس ہوتی ہیں. تو بشاپ جو ہوتا ہے، یہ کئی چرچ کا کیا ہوتا ہے، ان کا سپروائزر ہوتا ہے. اٹ سپروائزز ڈفرنٹ چرچز، جو ڈفرنٹ چرچز ہیں یہ ان کا سپروائزر ہے. اٹ سپروائز، اٹ ایشوز آرڈر، واٹ ٹو ڈو، واٹ ناٹ ٹو ڈو. یہ آرڈر کرتا ہے کہ کس کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. یہ بک لکھی گئی تھی، لکھ لیں برچسٹر ٹاور بک لکھی گئی تھی، پبلشڈ ہوئی تھی 1857 میں. تنزیلہ اور عائشہ، آر یو لسننگ ٹو می؟ اوکے. اور جو میں پوائنٹس لکھوا رہا ہوں، یہ لکھ رہی ہیں آپ ساتھ ساتھ؟ اچھا، انہوں نے جی جو عائشہ از دیئر، عائشہ از ناٹ اوور ہیئر، سو لیٹ می ٹیک عائشہ از ویل. Let me take her. Asha is there? Hello? Asha, are you hearing to us? Okay, that's nice. We were afraid you are not over here. We were afraid. Okay, nice. You just listen to us. So write the name of the books, of other books. Anthony Trollope ki other books ka naam likhein. The Warden 1855. The Warden. Yes.
और बर्चेस्टर टावर लिखें, BARCHESTER, बर्चेस्टर, बर्चेस्टर टावर, ये है उनकी बुक, 1857 में पब्लिश हुई थी। और उसके बाद है फार्मले पैसेंजर, फार्मले पैसेंजर 1861, आगे जी द स्मॉल हाउस ऑफ एलिंगटन, एलिंगटन की स्पेलिंग है ALLINGTON, एलिंगटन, द स्मॉल हाउस ऑफ एलिंगटन, ये 1864 है। एंड लास्ट लास्ट क्रॉनिकल्स ऑफ बैसेट, बारसेट, BARSET, बारसेट, ये है जी 1867 में। नो वी हैव टॉक्ड अबाउट एंथनी ट्रॉलप, हिज बुक्स, पहले भी मैं बता चुका हूँ कि सिक्स बुक्स इन्होंने सीरीज़ में लिखी हैं। उन सिक्स बुक्स में जो दूसरी सीरीज़ में, जो सीरीज़ में बुक आ रही है उसका नाम क्या है, सेकंड जो मेरे से बुक है वो उसका नाम क्या है, बर्चेस्टर टावर। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस बर्चेस्टर टावर्स। इन बर्चेस्टर टावर वी आर गोइंग टू डिस्कस स्टोरी ऑफ द कैथेड्रल चर्च, बिशॉप, हम एक बिशॉप की स्टोरी को डिस्कस करने जा रहे हैं। उस स्टोरी में, स्टोरी ये है कि उसके अंदर पॉलिटिक्स भी इन्वॉल्व है, उसके अंदर जो मिड्स विक्टोरियन सेंचुरी के, जो मिड 19th सेंचुरी के जो लोग हैं उनकी जो हैबिट्स हैं, उनके जो एटिकेट्स हैं, उनके जो मैनर्स हैं, जैसे कि वो एरिस्टोक्रेटिक और पैसे को मिड्स क्लासेस में बटे हुए थे, बिल्कुल ऐसे ही बटे हुए लोग हैं एक दूसरे। इसके अंदर लव का थीम भी है, इसके अंदर कनिंगनेस भी है, इसके अंदर मिस गॉसिप भी है, इसके अंदर फैमिली डिस्कशन भी है, इसके अंदर चर्च का थीम भी है, इसके अंदर पॉलिटिक्स का थीम भी है। ये सारे थीम हमारे आज के नावल में, जिसका नाम क्या है, बर्चेस्टर टावर, रिटन बाई एंथनी ट्रॉलप, एंड विल बी डिस्कसिंग, बिकॉज ही इज डिस्कसिंग द लाइफ ऑफ द चर्च एंड द पीपल रिलेटेड टू चर्च वेन एवर दे आर इन द पावर एंड द पॉलिटिक, टू वट एक्सटेंट पॉलिटिक्स इज इन्वॉल्व इन द कैथेड्रल लाइक प्लेस, यू कुड से चर्च, एंड चर्च आर डिवाइडेड इन टू कैटेगरीज। अच्छा, चर्च को डिवाइड किया, एक हाई चर्च है, एक लो चर्च है, नाम लिखें, एक हाई चर्च है और एक लो चर्च है। हाई चर्च वो है कि जो रिचुअल को फॉलो करता है, रसूमात को फॉलो करता है, ट्रेडिशन को फॉलो करता है, और अपनी जो क्रिश्चियन के जो सर्टन रसूम और रवाज हैं उनको फॉलो करता है और उन सेरेमनी को इन्वॉल्व करता है मज़हब के अंदर। लेकिन जो एंग्लिकन है, जो लो चर्च हैं, लो चर्च का नाम लिखें एंग्लिकन चर्च, जो हाई चर्च हैं वो कैथोलिक चर्च है। कैथोलिक चर्च रसूम और रवाज को फॉलो करता है, सिविलाइजेशन जो उनकी है ओल्ड्स उनको फॉलो करता है, जो सेरेमनीज वो करवाते हैं आए दिन चर्च के अंदर, जो रिचुअल करवाते हैं उनको फॉलो करता है। जैसे आप अपने ही अपने सेक्ट लगा लें, हमारे दो सेक्ट्स हैं, आप वहाबियों को देखें तो वो कहते हैं जी हमारे जी कोई रसूम और रवाज नहीं होनी चाहिए, कोई चिल्ला साता या किसी चलीसमे की ज़रूरत नहीं है, कहते हैं ना वहाबी लोग। और हमारे जो दूसरे लोग हैं, जो मिर्ज से सुन्नी लोग हैं, वो क्या कहते हैं जी चलिस्मा होना चाहिए, ये होना चाहिए, रिचुअल रस्म रवाज कस्टम जो हमारे हैं वो फॉलो करने चाहिए। तो बिल्कुल आप इसी सेंस में आप दो सेक्ट्स को देखेंगे, इन दोनों की लड़ाई है और इनकी पॉलिटिक्स है, और वो हम सारी आज डिस्कस करेंगे। और इंशाल्लाह यू विल बी गेटिंग नॉलेज अबाउट दिस नावल, दिस नावल इज़ वेरी यू कुड से इस नॉलेज इज गोइंग टू गिव अस नॉलेज अबाउट द चर्च, लो हाई चर्च। अब मैंने लो चर्च भी बता दिया, हाई चर्च भी बता दिया, अब करेक्टर मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। सबसे पहले लिखें जी बिशॉप, जिसकी डेथ हो जाती है। इस स्टोरी के अंदर मैं आपको ओवरऑल स्टोरी बताता हूँ कि एक बिशॉप है और उस बिशॉप, उसका नाम है डॉक्टर ग्रैंटले। डॉक्टर ग्रैंटले जो हैं ये मिड से बिशॉप हैं, एजड थे, इनकी डेथ हो गई है। अब उनकी डेथ हो गई है, उसके ऊपर पॉलिटिक्स होगी, पॉलिटिक्स होगी। अब जो एंग्लिकन है वो कहते हैं हमारा आ जाए बिशप नेक्स्ट, जो कंट्रोल करे सारे चर्चेस को, और दूसरे जो कैथोलिक हैं वो क्या कहते हैं कि हमारा बिशप आ जाए नेक्स्ट, कि उसके उसका ही बेटा बन जाए, कि उसकी डेथ होगी उसका बेटा बन जाए जी बिशप नेक्स्ट। अब हुकूमत बदल गई है, हुकूमत क्या एंग्लिकन की आ गई है, एंग्लिकन पोलिटिकली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो एंग्लिकन अप्रोच करते हैं, अप्रोच करके बिशप कौन सा ले आते हैं, जो एंग्लिकन होता है, ठीक है।
एंग्लिकन जो डॉक्टर ग्रैंटले है जो बिशप है उसकी डेथ हो गई है और उसका बेटा चाह रहा है कि मैं बिशप बन जाऊं, जो उसका बेटा है जिसका नाम है आर्क डीकन। आर्क डीकन कहता है कि मैं बन जाऊं, मैं जी बेटा हूं उसका, मुझे सक्सेशन में मुझे मिलनी चाहिए, मुझे इस बिशप मिलनी चाहिए स्टेटस। लेकिन बिशप कौन बन जाता है, एंग्लिकन जो है वो अपना लगा देते हैं। मिसाल के तौर पर जब एक हेडमास्टर या कोई प्रिंसिपल रिटायर हो जाता है, जो उसके वेरी नेक्स्ट टू रैंक होता है वो आके या प्रिंसिपल या हेडमास्टर बन जाता है। लेकिन गवर्नमेंट क्या करती है, ऐसे होता है ना, गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट अपना लगा देती है, गवर्नमेंट जिसकी सीट होती है उसे दे देती है ना, चाहे उसके नेक्स्ट जो भी आ रहा हो। लेकिन सीट अगर लेट सपोज अगर 17 या 18 स्केल की है तो गवर्नमेंट ऑर्डर करके 18 स्केल वाले को भेज देती है, जो नेक्स्ट उसके आ रहा होता है जिसकी सीनियरिटी बन रही होती है वो वहाँ रह जाता है क्योंकि वो उसका रैंक नहीं होता। तो इसी तरह बिशप की डेथ हो गई है डॉक्टर ग्रैंटले की और डिमांड की जा रही है कि या तो बिशप जो कैथोलिक जो रस्म रवाज और रिचुअल्स और उनकी अपनी जो ट्रेडिशन है रिचुअल को फॉलो करने वाला कैथोलिक को फॉलो करने वाला यहाँ लगा दिया जाए, बट द गवर्नमेंट द पोलिटिकल पावर इज इन द हैंड ऑफ द एंग्लिकन्स एंड एंग्लिकन जस्ट ऑर्डर्ड सम बॉडी हु बिलोंग्स टू एंग्लिकनिज्म, जो एंग्लिकनिज्म से ताल्लुक रखता है, मिस्टर प्रूडी, डॉक्टर मिस्टर प्रूडी को लगा देते हैं, उसका नाम है प्रूडी, लिख लें, मैं आपको जो करेक्टर बताने लगा हूँ। अब इसके ऊपर टोटल पोलिटिकल जो पावर है वो इन्फ्लुएंस होगी, जो चर्च से रिलेटेड सारे लोग हैं। अब देखिए इतने चर्च को वो जितने भी लोकल चर्च हैं, फॉर एग्जाम्पल साहिवाल का अगर एक बिशॉप है तो वो जितने भी चर्च उसके अंडर आते हैं, 100 आते हैं, 200 आते हैं, 300 आते हैं, सारे उसके अंडर हैं। ऑर्डर जो पास होगा वो उसके अंडर ही होगा, वो बिशॉप ऑर्डर देगा तो जो वो ऑर्डर देगा वही होता जाएगा पूरे चर्चेज में। इसलिए ये एक पॉलिटिकल पावर और प्लस ये रिलीजियस एक कॉन्फ्लिक्ट आ जाती है, उसमें मज़हब भी इन्वॉल्व हो रहा है, उसके अंदर पॉलिटिक्स भी इन्वॉल्व हो रही है, गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व हो रही है, और जो वहाँ पे जितनी भी सब लेवल पे जितने भी चर्च से लोग रिलेटेड हैं, जो उसको खा रहे हैं चर्च को, जो उसके साथ हैं, वो भी पॉलिटिक्स में हिस्सा ले रहे हैं, वो भी उसके ऊपर इन्फ्लुएंस अपना अदा कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें जब वो डिस्कस करेगा एंथनी ट्रॉलप तो पता चलेगा कि देयर इज़ लॉट ऑफ मेस, देयर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन चर्च एज वेल। चर्च के अंदर तो बहुत सारे मसाइल हैं कि जो हमें आज तक हमने डिस्कस ही नहीं किए। अच्छा, पहला करैक्टर लिख लें आर्क, पहले तो मैंने डॉक्टर ग्रैंटले जो कि एक बिशप थे जिनका एक स्टेटस था, उनकी डेथ हो गई, ठीक है जी। उसके बाद उसके बेटे हैं, उनका नाम है आर्च डीकन, ARCHDEACON, डीकन, आर्च डीकन ग्रैंटले, सन ऑफ द डाइड बिशप डॉक्टर ग्रैंटले। डॉक्टर ग्रैंटले के बेटे हैं, आर्च डीकन उनका नाम है, आर्च डीकन ग्रैंटले, जिस बिशप की डेथ हुई है उसके बेटे हैं, और ये चाहते हैं कि ये सीट जो है उनको मिल जाए, बिकॉज ही इज़ द सक्सेसर ऑफ हिज फादर, सो डेफिनेटली द सीट वुड बी अवार्डेड टू आर्क डीकन ग्रैंटले, इसको मिल जाए। अच्छा, दूसरे है, इनकी शादी हुई है, एक है मिस्टर हार्डिंग, लिख लें नाम, लिख लें मिस्टर हार्डिंग, मिस्टर हार्डिंग जो बेसिकली हैं, ये मेरे टू से मिस्टर हार्डिंग की दो बेटियां हैं, एक का नाम है एलिनर बोर्ड, मिस्टर हार्डिंग दो बेटियां हैं, एक का नाम है एलिनर बोर्ड, ELENOR, एलिनर बोल्ट, जो कि एक विडो हैं, मीन्स जिनके हस्बैंड की डेथ हुई है उसका नाम था मिस्टर बोल्ट। मिस्टर बोल्ट की ये आप कह लें कि ये एक विडो हैं, इनके हस्बैंड की डेथ हुई है, तो शी इज़ कॉल्ड एलिनर बोल्ट इनको कहा जाता है, और इनको ट्रेडिशन, इनको यानी विरासत में इनको बहुत हिस्सा मिला है, ये बहुत रिच लेडी हैं, एक बेटी भी है इनकी, यानी ये मुझसे विडो हैं और इनकी एक बेटी भी है छोटी सी, और इनको विरसे में बहुत ज़्यादा दौलत मिली है। तो बहुत सारे करैक्टर अब इसकी तरफ इसके एक्सपेक्टेड हस्बैंड बनने की कोशिश करते हैं, दे आर इंटरेस्टेड
टू गेट मैरी. अब देखे ना वो उसमें विक्टोरियन विक्टोरियन जो एज है उसको भी वो ट्रॉलप डिस्कस लाता है उसके अंदर, कि वो सिर्फ जैसे वो आपने देखा होगा, हमने प्राइड एंड प्रिजुडिस पढ़ा नावल, उसके अंदर देखा आपने लो अपर क्लास मिडिल क्लास और मिडिल क्लास अपर क्लास की तरफ कैसे कैसे खींचे जाते हैं. तो बिल्कुल ये चीज़ें भी इधर डिस्कस होंगी कि ये भी आई है वहाँ पे जो वो पूरा चल रहा है पॉलिटिकल, वहाँ पे वार चल रही है उस बिशॉप की. तो अब जो सूजन एक है सूजन हार्डिंग जो है ये वाइफ है आर्क डिकन की. आर्क डिकन कौन था? ही इज़ द सन ऑफ द डाइड बिशॉप जिसकी डेथ हुई है, जो डॉक्टर ग्रैंटले का जो बेटा है आर्क डिकन ग्रैंटले. तो इसकी इसकी जो वाइफ है वो बेटी किसकी है? मिस्टर हार्डिंग की. हार्डिंग क्या है? सोजन हार्डिंग और एलिनर बोर्ड, ये दोनों बेटियां हैं हार्डिंग की, मिस्टर हार्डिंग की. लिख लिया? अच्छा जी, नाम थोड़े से मुश्किल हैं इसलिए मैं आपको उर्दू में अच्छी तरह से बता रहा हूँ ताकि समझ आ जाए. सूजन हार्डिंग जो है वो वाइफ किसकी है? आर्क डिकन की. ये भी लिख लें, सूजन हार्डिंग इज द वाइफ ऑफ द आर्क डिकन. एलिनर एलिनर बोर्ड जो है वो सिस्टर इन लॉ है किसकी? आर्क डिकन की. अब ये याद रखना कि आर्क डिकन की, ये सारे ऊपर लिख लें, ये हम हाई चर्च जो है ना, हाई चर्च उसको डिस्कस कर रहे हैं अभी. ये सारे बंदे किस किस करेक्टर के हैं? हाई चर्च के, जो हम अभी डिस्कस कर रहे हैं. द पीपल वी आर गोइंग टू डिस्कस दे बिलोंग टू हाई चर्च, कैथोलिक चर्च. हम जितने भी लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं ये सारे हाई चर्च से ताल्लुक़ रखते हैं, और इनकी वार होगी, इनकी एक इनकी कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होगी इनके साथ लो चर्च जितने भी लोग हैं. अच्छा, दूसरा मैंने आपको लिखवा दिया कि सिस्टर हैं, सिस्टर सिस्टर इन लॉ हैं आर्क डिकन की, और उसके अलावा है मिस्टर सेप्टिमस हार्डिंग. सेप्टिमस हार्डिंग, मिस्टर हार्डिंग या सेप्टिमस हार्डिंग उसका पूरा नाम है, लिख लें. ये फादर इन लॉ है किसका? आर्क डिकन का. बाप है ये किसका? सूजन का. बाप है ये एलिनर बोर्ड का. तो दो बेटियां इसकी, एक की शादी हुई उसकी, उसके हस्बैंड की डेथ हो गई, दूसरी की शादी, उसका जो हस्बैंड है वो जिंदा है, उसका नाम है आर्क डिकन, जो कि जो प्रीवियस जो बिशप था उसका बेटा है. अच्छा, इतनी समझ आ गई जितनी मैंने आपको आपसे डिस्कस किया है. मिस्टर सेप्टिमस, सेप्टिमस के स्पेलिंग लिखें SEPTIMUS, सेप्टिमस हार्डिंग. एक इसके आगे लिखें, तीर खींच के इसके आगे लिखें मीक, जेंटल, ओल्ड मैन, यानी ये बहुत आजिज़ है, बहुत जेंटल है, और एक ओल्ड मैन, और बिलोंग टू द हाई चर्च, ताल्लुक़ रखता है कैथोलिक चर्च से. ये ना आगे फिर लिख लें, ये वार्डन था, हिरम हॉस्पिटल था वहाँ पे कोई चर्च के अंदर ही, ठीक है. हिरम हॉस्पिटल का ये फार्मर जो ये पहला क्या था? वार्डन था. वार्डन की जॉब समझते ना, जो हॉस्पिटल के अंदर वार्डन की जॉब होती है, तो ये उसका वार्डन था पहले वार्डन. तो फिर इसने जैसे ही वो उसकी डेथ हुई इनके चर्च के बिशप की, यानी जो इनके बिशप बिशप था उसकी डेथ होगी, तो इसने वो ओहदा छोड़ दिया, उससे रिज़ाइन ले लिया. जो नया चर्च चर्च का बिशप आया उसका नाम, जो न्यू चर्च का बिशप आता है वो, क्योंकि दूसरे लो चर्च में आता है, उनको मैं बाद में डिस्कस करूँगा, ये सिर्फ हाई चर्च के लोगों को डिस्कस कर रहा हूँ. आगे लिखें मिस्टर फ्रांसिस एरबन, मिस्टर फ्रांसिस एरबन, ARABIN, एरबन. नो वी आर गोइंग टू डिस्कस मिस्टर फ्रांसिस एरबन. मिस्टर फ्रांसिस एरबन इज़ अ यंग एनर्जेटिक अपराइट ऑनेस्ट एंड वेरी लर्न्ड पर्सन. ओके, ही इज़ वर्किंग एज अ पोइट्री प्रोफेसर इन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी. ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर ही इज़ द प्रोफेसर ऑफ पोइट्री एंड ही इज़ अ यंग एनर्जेटिक ब्रेव बोल्ड एंड ऑनेस्ट अपराइट पर्सन. पढ़ा लिखा है, वेल लर्न्ड है, और प्रोफेसर है पोइट्री का ऑक्सफोर्ड के अंदर, और ये अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ द कैथोलिक चर्च है, और ये अपोजिट है एंग्लिकन का. पढ़ा लिखा है, अपराइट है, ऑनेस्ट है, चर्च में लेक्चर देता है, ठीक है, और प्लस
He is working in Oxford University as a poetry professor. And the plus, one thing more, he is the student and follower of the डॉक्टर ग्रैंटली, प्रीवियस बिशप का ये फॉलोअर है. इतनी समझ आ गई. जिस बिशप की डेथ हुई है, जो कि कैथोलिक कैथोलिक चर्च से ताल्लुक़ रखता था, ये उसका ये पुराना फॉलोअर है और उनको लाइक करता है, उसको आइडलाइज करता है और उसको फॉलो करता है, उसके रूल को, जो जो कैथोलिक चर्च के रूल हैं. डॉक्टर गैनी, GWYNNE, डॉक्टर गैनी जो हैं ये मास्टर हैं, ये भी मास्टर हैं. किस में? कॉलेज में मास्टर हैं ये भी. ही इज़ मास्टर इन कॉलेज, ये भी कॉलेज में किसी में मास्टर हैं. एंड ही इज़ आल्सो फॉलोअर ऑफ द कैथोलिक चर्च, ही इज बिलोंग्स टू हाई चर्च. अब ये सारे मैंने करेक्टर आपको बता दिए. अब ज़रा लो चर्च के जो फैक्शंस हैं, लो चर्च के फैक्शन को डिस्कस करते हैं. नो, वी आर गोइंग टू डिस्कस जो लोच के लोग हैं, दे आर द फॉलोअर ऑफ द एंग्लिकनिज्म. आर यू प्रेजेंट ओवर हेयर? ओके, प्लीज राइट द लो चर्च फैक्शन, क्योंकि मैं आपको चाह रहा हूं कि आप मुझे साथ साथ लिखती जाएं ये पॉइंट, ये पॉइंट. ये ऐसा नावल है कि जो आम यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ाया जाता, और इसके बारे में आपको नेट से भी कहीं से इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी. अच्छा, लो चर्च फैक्शन के जो लोग हैं, बिशॉप प्रूडी, मिस्टर बिशॉप प्रूडी, जो नया उन्होंने, जो गवर्नमेंट ने जिसको लगाया है बिशॉप अंडर, से ही इज गोइंग टू सुपरवाइज द लोकल चर्चेज, जितने भी लोकल चर्च हैं उनके ऊपर जो न्यू डेथ होने के बाद नया लगाया है बिशॉप, उस बिशॉप का नाम है मिस्टर प्रूडी. मिस्टर प्रूडी का नाम लिखें मिस्टर PROUDII, प्रूडी, मिस्टर प्रूडी. इसकी वाइफ का नाम है, ये मिस्टर प्रूडी के बारे में लिख लें. मिस्टर प्रूडी इज, यू कुड से ही इज़ हैविंग अ पोलिटिकल इन्फ्लुएंस, एंड ड्यू टू पोलिटिकल इन्फ्लुएंस ही हैज़ गॉट दिस बिशॉप सीट, एंड ही इज़ आल्सो अ गुड पर्सन, बट ही इज़ फॉलोइंग हिज, यू कुड से वाइफ, ही इज़ अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ हिज वाइफ. अपनी वाइफ के ये टोटली अंडर द इन्फ्लुएंस है, टोटली इसके माइंड को कंट्रोल किए हुए है, बल्कि वो मुकम्मल जो बिशप का जो निज़ाम है वो चलाती है. बाज़ अवक़ात देखें ना, कोई ऐसे होता है कि हुकूमत जो होती है वो बाप ही कर रहा होता है, चाहे MP MLA कोई भी हो. बिल्कुल ऐसे ही है कि वाइफ इसकी हुकूमत करती है, कंट्रोल वाइफ का इसके ऊपर, टोटली ये अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ वाइफ है, जो कहती है वो करता है बिशप. अब ये जो बिशप है, ये मिसेस प्रूडी जो है, जो इनकी वाइफ है, नाम लिखें मिसेस ओलिविया प्रूडी. जो ओलिविया प्रूडी हैं, जो इनकी वाइफ हैं, ये टोटली जी इनको कंट्रोल करती हैं, इस बिशप को, और जो इनको कहती हैं. और एक और ओहदा होता है चैपलन, CHAPLAIN, चैपलन. इनके साथ एक इनका असिस्टेंट भी है, जो कि खुद पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस से ही इस चर्च में, इस बिशप की जो सीट है उसके साथ ये एडजस्ट हुआ है, इनके साथ, जो इनको मशवरे देता है. उसका नाम है मिस्टर स्लोप, नाम लिख लें ये मिस्टर स्लोप, ये चैपलन है, ये भी न्यू चर्च का है, ये भी जो लो चर्च है इसका है. लिख लें चैपलन, CHAPLAIN, चैपलन. और इसका नाम है, ये चैपलन का ओहदा इसने लिया हुआ है. और ये जो प्रूडी है ना, ये इसके साथ बड़ा जस्ट है, मीन टू से ही इज़ अटैच्ड विद द मिसेस प्रूडी. जो मिसेस प्रूडी है, जो ओलिविया प्रूडी है, ये इसके साथ बड़ा अटैच है, एंग्लिकनिज्म का हामी है. और जो मिसेस प्रूडी है, वो भी सारे जितने भी न्यू चर्च के रूल हैं, एंग्लिकन के रूल्स हैं, उन रूल को फॉलो करवाना चाह रही है. इवन कि उसकी वजह से बहुत टसल भी क्रिएट करवा देती है, और एक पूरा एक निज़ाम उनसे टसल और एक दरहम बरहम करके सारे चर्च के निज़ाम को हिला के रख देती है. कौन? ये चैपलन उसके साथ मिला होता है, और प्लस ये खुद होती है मिसेस प्रूडी. वो मिस्टर प्रूडी को तो ये मानते ही नहीं है. अब देखें, हुकूमत जो ये कर रही है ना, वाइफ, तो वो उसके साथ चैपलिन के साथ मिलके, जो चैपलिन जो असिस्टेंट है इनका, उसका नाम क्या है? मिस्टर स्लोप,
मिस्टर स्लोप, मिस्टर स्लोप इंग्लैंड से आया है, यहाँ पे जॉब कर रहा है इस चर्च के अंदर ही। ये जो बिशप है ये पूरे जो चर्चेस को कंट्रोल करते हैं इनके साथ ही वर्क कर रहा है, तो ये इनको मशवरे देता है उल्टे सीधे। अब देखें इसका लिख लें, एक तीर खींचें इसके आगे और इसके इसका ना इसका लिखें ही इज़ कनिंग। ये कनिंग है, हिपोक्रिटिकल है और डिसऑनेस्ट है। अब इसका भी ज़रा करैक्टर सुन लें। अब जो एलिनर, जो एलिनर मैंने आपसे डिस्कस किया था, एलिनर बोर्ड है, जो मिसेस एलिनर बोर्ड है। अब एलिनर बोर्ड को विरसे में बहुत सारी दौलत मिली है, बाप की तरफ से भी है और उसके हस्बैंड की तरफ से, एक उसकी बेटी है, बहुत अमीर है, बहुत पैसा है उसके पास। अब ये कोशिश करता है कि ये चर्च के अंदर ये भी आई है, इसी में या इससे ताल्लुक़ रखती है, और चाहे उसका जो भी सेक्ट है, वो कहता है जी मुझे सेक्ट नहीं, मुझे दौलत चाहिए। ये उसे अप्रोच करने की कोशिश करता है। इससे पहले एक और लड़की है, उसको अप्रोच करेगा, ठीक है। जब वो लड़की इसके हाथ नहीं आती, उसे पता चल जाता है कि इससे अच्छी ऑप्शन है मेरे पास, पहले उसके साथ फ्लर्ट करता है, उसके साथ मीन टू से बट यू नो व्हाट इंग्लिश पीपल डू, सारा कुछ ये उसके साथ करता है रिलेशन। उसके बाद क्या करता है, ये उसको छोड़ के फिर पैसे की तरफ हो जाता है कि मैं उससे अप्रोच करके पैसे सारे हथिया लेता हूँ, उसके साथ शादी कर लेता हूँ। अच्छा, अब मिस्टर मिसेस प्रूडी और ये जो मिस्टर स्लोप हैं, ये करते क्या हैं, ये चाहते हैं कि चर्च के अंदर जितना भी रिचुअल सिस्टम चल रहा है ना, जितने भी वो ओल्ड थॉट्स और कस्टम और रिचुअल्स को फॉलो कर रहे हैं, ये सारे एलिमिनेट कर दिए जाएँ और संडे स्कूल का जो है प्रोसेस कर दिया जाए, कि संडे स्कूल कहते हैं प्रमोट संडे स्कूल, एलिमिनेट द हाई रिचुअल्स जो हैं वो रिमूव कर दिए जाएँ, कस्टम जो पुराने शामिल किए हुए उनको रिमूव कर दिए जाएं, एक नॉर्मल सा सिस्टम उसके अंदर चलाएं, बाइबल को चलाएं और उसको फॉलो करें, नथिंग एल्स, और ये जितने भी पुराने रसूम और रवाज हैं, ये कस्टम है, ये रिचुअल हैं जो शामिल किए हुए, ये गाने बजाने वाले इधर उधर की चीज़ें जो हैं ये पुरानी ख़त्म कर दी जाएँ। तो ये जी फंक्शन है न्यू चर्च का, या जो लो चर्च है उसका फंक्शन है, जिसको एंग्लिकन कहते हैं। हुकूमत एंग्लिकन की है, इसलिए एंग्लिकन स्ट्रॉन्ग है। अब जी आगे आ जाएं, एक और करैक्टर हम डिस्कस करते हैं, मिस्टर स्लोप। मिस्टर स्लोप का करैक्टर थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। मिस्टर स्लोप लिखें, मिस्टर स्लोप चैपलन है, क्या है, कनिंग है और क्या है मैंने बताया, और डिसऑनेस्ट है, हिपोक्राइट है, हाँ हिपोक्राइट है, और करता क्या है, ही wants to marry एलिनर बोल्ट। एलिनर बोल्ट से शादी करना चाहता है, जो कि सिस्टर इन लॉ हैं किसकी, आर्क डीकन की, ग्रेंटले की। वो तो टोटली अगेंस्ट हैं, वो तो इधर से ये मिस्टर मिसेस प्रूडी को भी ये कर रहा है कि उसका ये मैं आपका तुम्हारा इंसिस्टेंट हूँ, जो तुम्हें कहता हूँ वैसे करो, हम मिलके ऐसे चलाते हैं चर्च को, ये करते हैं वो करते हैं, दिया ही इज़ फैब्रिकेटिंग स्टोरी इन अ वे टू क्रिएट टर्सल बिटवीन द हाई चर्च एंड लो चर्च। ही इज़ आल्सो ट्राइंग टू कैप्चर एलिनर बोर्ड एज वेल। एलिनर बोर्ड जो कि हाई चर्च से ताल्लुक़ रखती हैं, कैथोलिक हैं, उनको भी अप्रोच कर रहा है। जब मिस प्रूडी को ये पता चलेगा तो शी विल टर्न अगेंस्ट हिम। अब ये जी उसने उसके माइंड में इसने रखा हुआ है कि आई विल ट्राई इन फ्यूचर टू गेट एलिनर बोर्ड, कि मैं उसे हासिल करूंगा, मुझे दौलत मिल जाएगी, मुझे मैं अमीर हो जाऊंगा, आई विल बी गेटिंग ईच एंड एवरी थिंग, आई विल बी गेटिंग द ब्यूटीफुल लेडी एज वेल एज आई विल बी गेटिंग वेल्थ। तो इसने सोचा कि मुझे दोनों साइड से सपोर्ट मिल जाएगी, एक खूबसूरत औरत भी मिल जाएगी, साथ मुझे पैसा भी मिल जाएगा, आई विल बी हैविंग मनी एंड आई विल डू पैशनेट लव विद हर एज वेल। तो अब एलिनर बोर्ड का करेक्टर थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। एलिनर बोल्ट जो हैं वीडो ऑफ द मिस्टर बोल्ट, ठीक है, एंड डॉटर ऑफ द मिस्टर सेप्टिमस हार्डिंग। यस, सेप्टिमस हार्डिंग जो हैं, जो फादर इन लॉ हैं किसके, आर्क डीकन के जो फादर इन लॉ हैं उनकी बेटी है एलिनर बोल्ट, हैविंग एंड ब्लेस्ड विद लॉट ऑफ मनी एंड ऑल द करेक्टर्स, एलमोस्ट थ्री करेक्टर्स आर बिहाइंड हर इन अ वे टू गेट मैरी। अब जो कोई लड़की थोड़ी सी खूबसूरत भी हो, उसके साथ पैसा भी हो उसके पास, तो हर बंदा कोशिश करता है कि मैं इससे शादी कर लूं। अब यहाँ पे थ्री एक्सपेक्टेड जो लवर हैं वो खड़े हो जाते हैं, लिखे नाम उनके, मिस्टर बर्टी, एक है मिस्टर बर्टी, दूसरे हैं मिस्टर बर्टी,
अच्छा मिस्टर बर्टी और दूसरा करेक्टर लिखे हैं फ्रांसिस एरेबन, जो मैंने डिस्कस किया है, जो कि खुद कैथोलिक है, जो पढ़ा लिखा है, लर्न्ड पर्सन है, अपराइट है, ऑनेस्ट है, लोग उसको लाइक करते हैं, तो ये भी एक करेक्टर है। उसके अलावा हमारे पास एक और करेक्टर है मिस्टर स्लोप। मिस्टर स्लोप कनिगा हिपोक्रिटिक है और ये सब कुछ है। अब तीन करेक्टर बजक वक्त इसके पीछे हैं, दे आर बिहाइंड एलिनर बोर्ड टू कैप्चर हर मनी एंड कैप्चर हर। अब ये तीनों इन फ्यूचर दे विल प्रपोज हर। मिस्टर स्टैन होप लिखें, मिस्टर स्टैन होप, मिस्टर स्टैन होप 12 साल इटली में रहे हैं, और 12 साल इटली में रहने के बावजूद अब जैसे ही हुकूमत आई है किसकी, ये भी बेसिकली लो चर्च, लो क्लास, जो लो चर्च है, जो एंग्लिकन इससे ताल्लुक़ रखते हैं। अब मिसेस प्रूडी जो हैं, ओलिविया प्रूडी किसको कहती हैं, ये कहती हैं उसको सलो मिस्टर स्लोप को, किसको बुलाओ इटली से, ये इटली में कहीं रहता है, इसे बुलाओ आके इधर हमारे साथ, यहाँ पे इसे कोई ओहदा देते हैं, ओहदा जहाँ पे वार्डन का कोई ओहदा है, वो कहते हैं जी इसे देते हैं, इसे बुला लो। अब इसके लिखने तीन बच्चे हैं, एक का नाम है मिस्टर, लिख लें, तीन बच्चे हैं, मिस्टर बर्टी जो बेटा है इसका, एक का नाम है बर्टी, बी ई आर टी आई ई, बर्टी, और दूसरी है शार्लेट, तीसरी मैडलिन। जो मेडलन जो थोड़ी सी एनिमल स्पिरिट हैं, इनको बहुत शौक है लोगों को, मेन को सड्यूस करने का, जैसे बस लड़कों को होती है ना आदत, दे आर इंटरेस्टेड टू सड्यूस फीमेल, दे आर इंटरेस्टेड टू टॉक टू द फीमेल, टू जस्ट सड्यूस देम, टू टॉक देम, टू वॉक विद देम, टू टॉक विद देम, टू हैव लंच विद देम, लाइक दैट। तो इसी तरह अब मेडलन जो है ये, इसे भी ना आदत है, और ये मर्दों को सड्यूस करती है, उनके साथ रिलेशन, इवन जो मिस्टर स्लोप है ये भी इसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश करता है, एक दूसरे के, ये लड़कों के साथ, लोगों के साथ फ्लर्ट करती है, ठीक है। और ये क्रिपल्ड भी है थोड़ी सी, और इसकी, इसका जो पीछे जो शोहर था इटली के अंदर, उसके साथ भी इसका जो है वो, यानी ये उससे डिवोर्स दे रही हैं उसको, तो इस हालत में है ये। तो ये थोड़ा सा स्लोप के साथ, जब औरत जो होती है अपने हस्बैंड से दूर होती है, तो शी इज़ ट्राइंग टू मेक रिलेशन विद अदर मेल्स, तो बिल्कुल इसी पोजीशन में है ये, मिस्टर स्लोप के साथ यानी फ्लर्ट कर रही है। तो इस कैटेगरी की आई कहाँ से, आई कहाँ से है, इटली से। किसकी बेटी है, स्टैन होप की। अब थ्री सिबलिंग मैंने बता दिया, बर्टी, शार्लेट, और जो बर्टी है, बर्टी का करैक्टर ये है कि बिल्कुल सारा दिन पैसे खर्च करता है, स्पेंड करता है, सिंगिंग करता फिरता है, गाता फिर रहा है, और कमाता कुछ भी नहीं है, ही इज़ गुड फॉर नथिंग, ही इज़ नॉट अ गुड करैक्टर, एट नॉट सीरियस करैक्टर। तो अब जो मेडलिन है, अब ये भी, ये अपने अपने भाई को खड़ा करती है कि तुम भी एलिनारा को सपोर्ट, एलिनर को, मिस्टर एलिनर बोल्ड को तुम यानी प्रपोज करो, तो मैं उसको तुम्हारे साथ शादी करवा देती हूँ, तो तुम पैसे वाले हो जाओगे। अब ये अपने भाई को खड़ा कर देती है। देखिए ना, विक्टोरियन सोसाइटी डिस्कस हो रही है। आगे आगे जी, ये हमने डिस्कस कर लिया। मिस्टर क्यूवरफुल लिख लें, क्यूवर, क्यू यू आई वी ई आर, मिस्टर क्यूवरफुल। मिस्टर क्यूवरफुल ओल्ड मैन है, ठीक है, ओल्ड मैन, अपराइट, गुड पर्सन, नाइस पर्सन, बट हैविंग 14 चिल्ड्रन टू सपोर्ट। 14 बच्चे हैं जी किसके, क्यूवरफुल के। ये भी चर्च से ताल्लुक रखता है, 14 बच्चे हैं इसके, क्यूवरफुल के, और ये चर्च से ताल्लुक रखता है, और बट ही इज़ अ नाइस पर्सन। ये हाई चर्च से ताल्लुक रखता है, क्योंकि इसके अंदर मैंने कुछ मिक्सचर करैक्टर भी डिस्कस कर दिए हैं। तो ये 14 चिल्ड्रन हैं जी। अब तो वार्डन की सीट है, ये किसको मिलना, ये स्टैन होप को देना चाहते हैं, जो लो चर्च वाले हैं, ठीक है। तो जो क्यूवरफुल है, ये बेसिकली ही बिलोंग्स टू द हाई चर्च, एंड द सपोर्टर ऑफ द हाई चर्च, दे विल ड्रैज दिस सीट टूवर्ड्स हिम, एंड सम विल बी ड्रैजिंग टूवर्ड मिस्टर स्टैन होप, जो कि मिनिस्टर, जिसकी बेटी एक करप्ट है, सेक्सुअल है,
सड्यूस करती फिर रही है, स्लर्ट फ्लर्ट करती फिर रही है, बट बच्चा भी उसका बेटा भी बिल्कुल फ्लर्ट है, फिर रहा है, इंजॉय करता फिर रहा है. सो दैट्स ऑल अबाउट द करेक्टर्स वी हैव डिस्कस्ड. हमने एक एक करेक्टर को डिस्कस कर लिया. अब स्टोरी इसकी यूं है कि इस चर्च के अंदर एक डीन की सीट खाली होती है. एक तो सीट ये है ना जिसके लिए मुझसे ट्राई कर रहे हैं कि ये सीट किसको दे दी जाए. ये सीट दे दी जाए किसको, स्टैन होप को. लेकिन सम हो उधर से वो भी पॉलिटिकली पावरफुल हैं, चर्च के कैथोलिक चर्च भी आपस में कर रहे हैं. अब एक गार्डन पार्ट, गार्डन में एक पार्टी कंडक्ट होती है. उस पार्टी में सारे आए हैं, सारे जो एक्सपेक्टेड जो लवर हैं, दे आर द प्रेजेंट ओवर देयर. अब स्लोप जो है, मिस्टर स्लोप जो ये फ्लर्ट कर रहा है किसके साथ, उसके साथ जो मिस्टर स्टैन होप की बेटी है, उसके साथ भी फ्लर्ट कर रहा है. ठीक है, जब इसे थोड़ा सा पता चलता है कि वो पैसे वाली है तो ये उसे अप्रोच करने की कोशिश करता है. पार्टी में ये देखता है कि ये बड़ा अच्छा मौका है मेरे पास, ये उसके पास जाता है. किसके पास जाता है, किसके पास जाता है, एलिनर, एलिनर बोर्ड के पास. एलिनर बोर्ड के पास जाता है, उसे कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, व्हाई डोंट यू गेट मैरी विद मी. तो वो उसके स्लैप, मुँह पे स्लैप देती है, मुँह पे थप्पड़ मारती है, यू आर नॉट एबल टू मैरी मी एंड डोंट एवर डेयर टू से दीज वर्ड अगेन. ये उसको ना एक तो थप्पड़ पड़ता है और उसके थप्पड़ सीध करती है. उसके बाद दूसरी जो है मिस्टर बर्टी के लिए जो उसकी सिस्टर है वो प्रपोज करती है, तो वो बड़े तरीके से नाइसली उसे रिजेक्ट कर देती है कि नो आई एम नॉट गोइंग टू गेट मैरी. उसके बाद उसे प्रपोज करता है एरबन, मिस्टर एरबन, डिसेंट मैन, ऑनेस्ट मैन, वर्किंग एज अ प्रोफेसर इन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, आल्सो डीलिंग गिविंग सम लेक्चर्स इन द चर्च एज वेल. चर्च में लेक्चर भी देता है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में लेक्चर भी देता है, पोइट्री का प्रोफेसर भी है. जब वो बड़े डिसेंट तरीके से उसे प्यार की बात करता है या उसे प्रपोज करता है, इन दो वो दोनों की इंट्रैक्शन हो जाता है. एलिनर जो है उससे मोहब्बत करने लग जाती है, शी स्टार्टेड गेटिंग इन्वॉल्व्ड इन एरबन्स, और एरबन के साथ उसकी शादी हो जाती है. इट मीन दैट के जो मेन करेक्टर हैं वो आपस में कनेक्टेड हो गए हैं. तो सम हो जो सीट होती है, जो स्टैन होप को सीट दी जानी थी, स्टैन होप को जो सीट दी जानी थी, वो सीट किसे फिर दी जाती है, वो सीट दी जाती है मिस्टर क्यूवरफुल को, जिसके क्यूवरफुल, क्यूवरफुल जो है 14 चिल्ड्रन को सपोर्ट करने वाला है. उसको प्रॉब्लम भी है, उसको जॉब भी चाहिए. सो द जॉब वॉज गिवन टू दैट पर्सन. अब इसके बाद यूं होता है कि डीन की डेथ हो जाती है. डीन एक बहुत बड़ी सीट होती है, उसके लिए उसकी डेथ हो जाती है, तो उस सीट को भी फिल करना है. ठीक है, उसके लिए भी पॉलिटिकल एक वार चल रही है, तो वो सारे जो मिनिस्टर चर्च से रिलेटेड लोग होते हैं वो एरबन को सिलेक्ट करते हैं कि मिस्टर एरबन जो हैं वो बहुत पढ़े लिखे हैं, ही इज़ अ वेल डिसेंट पर्सन, सो शुड वी शुड गिव दिस सीट टू एरबन. वो सीट किसी तरह सम हो हाथ में आ जाती है उसके एरबन के. तो एरबन की जो है शादी भी हो गई है, मिनट से इसकी एंगेजमेंट भी हो गई है एलिनर बोल्ड के साथ. उसका उधर से भी स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, उधर उसको सीट भी मिल जाती है, उसको आर्क डीकन भी उसको सपोर्ट करता है ग्रैंटले, और डीन की सीट पे ये आ जाता है. उसके बाद ये जो दूसरी सीट्स हैं, ये क्यूवरफुल को सीट भी वही देता है. उसके बाद दीगर जो करेक्टर्स हैं उनको भी ये ऑर्डर में लेके आता है, और ये बिशॉप जो कैथोलिक है उसका बेसिकली ये हामी है और उसको सपोर्ट करता है. मिस्टर स्लोप की जो कनिंगनेस है, जो इसकी हिपोक्रिटिकल नेचर है, वो रिवील्ड हो जाती है प्रूडी को भी, वो उसे वैसे निकाल देती है. और मिस्टर जो स्लोप है बड़ी मायूस सोच के साथ पीछे इंग्लैंड चला जाता है. सो दैट्स ऑल अबाउट द नावल. ये सारा कुछ नावल के मतलब यही कुछ है जो मैंने डिस्कस कर दिया है, कि दो जो चर्च हैं उनकी टसल दिखाई गई है, और फिर एक पैसे वाली औरत है, उसके लिए कितने लोग उसके मिनट से उसके एक्सपेक्टेड जो है लवर बन जाते हैं. तो वो एक विक्टोरियन जो एक सेंस है, विक्टोरियन एक जो थॉट है, वो दिखाई गई है उन थ्री लोगों के जरिए. और उसमें एक अपराइट होता है तो वो मिनट से सीट भी ले जाता है, प्लस ही इज़ गेटिंग द फीमेल एज वेल. सो दैट्स ऑल अबाउट एंथनी ट्रॉलप. वी स्टडीड अबाउट एंथनी ट्रॉलप, वी हैव डिस्कस्ड his novel, and he is really a Victorian novelist. He revealed the society of Victorian era, and he also telling about the political war and discussion of two parties. One is the high church and second is low church.
we have understood that how they are leg pulling each other, they are fighting with each other, they are dragging each other in the form of you could say political war, और उसके अलावा जो उनका सेक्टेरियन एक वार है वो कैसे है, वो एक सेक्ट वाइज कैसे लड़ते हैं, वो एक दूसरे का बिहेव कैसे कर रहे हैं, करेक्टर एक दूसरे से विन थ्रू कैसे कर रहे हैं. सो दैट्स ऑल वी हैव सीन इन दिस नावल. दिस नावल इज़ रियली पॉलिटिकल. और उसके अलावा इसके अंदर जो थीम है वो ज़रा कुछ थीम डिस्कस कर लेते हैं, वो ज़रा लिख लें. अच्छा, जो मेन थीम है इसके अंदर वो लिख लें, ग्रीडीनेस का थीम है, गॉसिप का थीम है, फ्लर्ट का थीम है. लिख लें मेन थीम्स इन दिस नावल. पहले तो ये है जी, चर्च का थीम है, थीम ऑफ लो एंड हाई चर्च. उसके बाद फ्लर्ट थीम है, ठीक है. उसके बाद कनिंगनेस का थीम है, करैक्टर बहुत सारे कनिंग हैं, दे आर टॉकिंग टू ईच अदर, दे आर डिसीविंग ईच अदर, ठीक है जी. उसके बाद फ्लर्ट हैं, कुछ करैक्टर फ्लर्ट हैं, स्लॉप है और वो जो मेडलिन है वो फ्लर्ट करते हैं एक दूसरे के साथ, गॉसिप करते हैं, एक दूसरे से बातें कर रहे हैं. और विक्टोरियन इरा का जो थीम है, विक्टोरियन इरा सोसाइटी में जैसे लोग थे, क्लास का, डिफरेंट क्लास का थीम है. जो अमीर हैं वो गरीबों को, गरीब जो अमीरों को अप्रोच कर रहे हैं, यानी पुअर आर अप्रोचिंग रिच, ठीक है. सो उसके अलावा मोरालिटी का थीम है, इमोरालिटी का थीम है, मोस्टली लोग इमोरल हैं. तो दैट्स ऑल अबाउट द करेक्टर्स. इफ यू स्टडी ओनली वंस यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड दिस थीम, यू विल बी एबल टू कॉम्प्रीहेंड दिस नावल ईजली. आप अगर एक दफ़ा भी पढ़ें तो आपको ये नावल अब याद हो जाएगा. तो जस्ट ट्राई टू रीड दिस नावल. आई हैव सेंट यू समरी, फर्दर आई विल सेंड यू मोस्ट मैनी यू कुड से थीम्स एज वेल इन द फॉर्म ऑफ रिटन फॉर्म. यू इट विल बी टू यू. मैं आपको इसको रिटन भी इसको आपको सेंड कर देता हूँ, करेक्टर वाइज भी मज़ीद सेंड कर देता हूँ. जो मैंने आपको चीज़ें समझा दी हैं ये आपको कहीं से नहीं मिलेंगी. मेरे से अगर आप यूट्यूब पर देखें तो आपको ये इसका कोई आज तक इसको किसी ने रिकॉर्ड नहीं किया. सो वी विल बी द फर्स्ट पर्सन हु आर रिकॉर्डिंग इन उर्दू. तो ये हमारा यानी रिकॉर्ड हो गया है, एंड वी डेफिनेटली वी शैल अपलोड ऑन आवर यूट्यूब चैनल द ESL अकेडमी बाई सर्राना. एंड ओवर हेयर यू कैन ऑल्सो शेयर दिस लेक्चर. वेन एवर आई एम गोना अपलोड, यू विल जस्ट शेयर विद योर फ्रेंड्स. आप अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर सकते हो, यूट्यूब पे मिनट से इसको शेयर कर सकते हैं, फेसबुक के ऊपर, व्हाट्सएप पे शेयर करें. दैट विल बी अपलोडेड वेरी सून. और कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़, रिलेटेड टू एंथनी ट्रॉलप. ओके. डॉक्टर, ये मैंने आपको मैंने लिख के भी सेंड किया था. डॉक्टर, हाँ डॉक्टर थ्रोन, बिल्कुल. ये मुझे लगा कि मैं मिस कर गया हूँ. 1858 है इसकी एज, लिख लें. 18 डॉक्टर थ्रोन, हाँ 1858. तो मुझे भी ये लग रहा था कि मैं ना लिखवाते हुए मिस कर गया हूँ. I was also feeling. So anything else, Aisha and Tanzila, do you want to ask any question related to Anthony Trollope, or you want to ask about Bridgestone Tower or like that, you can ask. ये तो मैंने पूरी स्टोरी में ये बार बार एक्सप्लेन किया है कि जो उसका यानी हाई चर्च से होता है डेफिनेटली. ये मैंने अलग-अलग से दोनों चर्च डिस्कस किए हैं. तो मिस्टर मिस्टर
बिल्कुल मिस्टर प्रोडी के पास ही रहती है, लेकिन मिस्टर प्रोडी को मिस्टर स्लोप का जो करेक्टर है वो रिवील्ड हो जाता है कि ये हिपोक्रिटिकल है, ये लड़ा रहा है हमको, टसल क्रिएट करा रहा है, तो वो उनको जान लेते हैं तो वो फिर मायूस होकर पीछे लौट जाता है। बाज़ औक़ात देखें ना, लोग आपसे लड़ना नहीं चाहते, लोग लड़ा रहे होते हैं, तो ही वॉज जस्ट क्रिएटिंग टसल दैट यू शुड रिमूव दिस रिचुअल दिस कस्टम फ्रॉम चर्च दिस वे दे क्रिएट ही इज़ क्रिएटिंग ह्यूमन क्राई एंड टसल बिटवीन टू चर्चेज। तो वो बेसिकली उनको फाइट करवा रहा होता है, तो बाद में उसकी अपनी हिपोक्रिटिकल नेचर सामने आ जाती है कि एक तरफ तो तुम हमें लड़ा रहे हो, दूसरी तरफ तुम खुद एलेनर से शादी कर रहे हो जो कि हाई चर्च से ताल्लुक रखती है, वट इज़ दिस। ये मिसेस प्रोडी उससे पूछती है और उसे स्कोल्ड करती है इस पर। हाँ बिल्कुल सर, मिस्टर प्रोडी के पास ही रहती है, और जो डीन की सीट है वो उसे मिल जाती है चर्च के अंदर, जो डीन को ही होता है ना, तो दैट सीट वाज अवार्डेड टू अरबन, मिस्टर अरबन हु वाज अ क्वालिफाइड एंड प्रोफेसर इन ऑक्सफोर्ड एंड आल्सो डिलीवरिंग लेक्चर रिलेटेड टू चर्च। डॉक्टर डॉक्टर गेन ही मैंने आपको बताया था, ही इज GYNNE। देखें मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, कुछ करेक्टर होते हैं माइनर, जस्ट वो स्टोरी के साथ वैसे उस स्टोरी को इम्प्लीमेंट करने के लिए यूज़ करता है राइटर, उनका कोई मेन करेक्टर नहीं होता, मेन रोल नहीं होता नावल के अंदर। अब जैसे हमने रिटर्न ऑफ द नेटिव पढ़ा, रिटर्न ऑफ द नेटिव में हमने देखा कि बहुत सारे करेक्टर हैं जिनको डिस्कस ही नहीं किया जाता, जस्ट माइनर है जी, ये उसका ये ग्रैंडफादर है, जस्ट वो डिस्कस ही नहीं हुआ, ये उसकी ग्रैंड मदर है डिस्कस ही नहीं हुई। तो दीज आर द करेक्टर, जस्ट दे आर इम्प्लीमेंटिंग स्टोरी, दे आर जस्ट फुलफिलिंग द नीड्स ऑफ स्टोरी, स्टोरी को प्लाट को थोड़ा सा कुछ उसकी नीड्स फुलफिल करने के लिए कुछ करेक्टर्स डाल दिए जाते हैं। जैसे हम मूवीज़ देखते हैं तो मूवीज़ में मेन हीरो हीरोइन का ही मेन रोल होता है, इसमें जो रोल है वो हाई चर्च और रोल लो चर्च का रोल है, ठीक है। उसमें मिस्टर प्रूडी मेन करेक्टर, सुन लें इसके मेन करेक्टर जी इसके मिस्टर प्रूडी हैं, मिस्टर प्रूडी भी एज ए पपट यूज होते हैं। मिसेस प्रूडी जो हैं, ओलिविया प्रूडी जो हैं वो मेन है, उसके बाद मिस्टर स्लोप जो विलन है, ठीक है जी। उसके अलावा जो मिस्टर अरबन है वो मेन करेक्टर है, ठीक है। उसके बाद मिसेस जो एलिनर बोल्ड हैं, एलिनर बोल्ड हैं वो मेन करेक्टर हैं, ठीक है। उसके अलावा जो दीगर माइनर करेक्टर हैं जो डिस्कस हुए हैं लेकिन वो स्टोरी के अंदर हैं, और अगर आपको लो चर्च और हाई चर्च की समझ आ गई तो आपको ये पूरा नावल समझ आ गया। इनकी एज नहीं, इसका करैक्टर ये है कि ये फॉलो करता है उनके जो कमांड्स हैं और जो उसके मिनट से जो चर्च के जो रिचुअल्स हैं, कस्टम्स हैं जो अपने अपने वो चर्च के हैं, ये इस तरह के कई करैक्टर हैं। इसके अलावा ये नहीं कि यही करैक्टर हैं, आप पढ़ेंगे आपको और भी माइनर करैक्टर मिलेंगे। सो दे आर डूइंग नथिंग बट दे आर पार्ट ऑफ द नावल। हाँ इनको आप मज़ीद पढ़ेंगे एक दो दफ़ा तो आपको पता चल जाएगा कि इनके जो माइनर इनके रोल्स हैं वो पता चल जाएंगे। ये मेन करैक्टर मैंने आपको डिस्कस कर दिए हैं, इनको एक दफ़ा स्टडी कर लीजिएगा। बाकी मैं आपको रिटर्न फॉर्म में भी सेंड कर देता हूँ, स्टोरी एक दफ़ा सेंड की है मैंने आपको। चलो अब तंजीला के पास होगी, वो सेंड कर देगी आपको।